हेलो दोस्तों, ये जो फनी साउंड इफेक्ट आप सुन रहे हैं, आज की वीडियो में यही फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना सीखेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो इसको डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल को ओपन कर लेना है। गूगल ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है माई इंस्टेंस। यहाँ पर देखिए इस यही नेम लिख के आपको सर्च कर देना है। यहाँ से इसको आप अच्छे से देख सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, यहाँ से सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद थोड़ी देर वेट कर लेना है। तो उससे मेरा क्या फायदा। थोड़ी देर वेट कर देने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको क्या करना है, फर्स्ट वाली वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद फिर से आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। अगर हम करें तो करें क्या, वेट कर लेने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको देखिए, यहाँ पर कोई भी साउंड पर क्लिक करेंगे तो तुरंत हमारा प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी ट्रेंडिंग इन यूनाइटेड स्टेट दिखा रहा है। तो यहाँ पर आपको चले जाना है सबसे नीचे। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ट्रेंडिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उसी पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर में आपको देखने को मिलेगा ट्रेंडिंग इन इंडिया, मतलब कि यहाँ से आपको अब इंडिया का साउंड देखने को मिलेगा। यहाँ पर हम आपको प्ले करके दिखा दे रहे हैं। यहाँ पर आपको एक से एक अच्छा साउंड इफेक्ट देखने को मिलेगा। यहाँ से आप तेरे बाप को मत सिखा, चल। तो यहाँ पर आपको अच्छे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। तो हम यहाँ पर आपको देखिए प्ले करके दिखा रहे हैं। अगर इसको डाउनलोड करना है तो क्या करना है, आपको इसके नेम पर क्लिक कर देना है। नेम पर क्लिक कर देने के बाद नेम पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए नीचे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है। तो यहीं पर क्लिक कर देंगे। क्लिक कर देने के बाद यहाँ से आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा थोड़ा नेटवर्क स्लो है तो इसीलिए नहीं हो रहा है। तो उसके बाद यहाँ से बैक आते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये साउंड डाउनलोड हो चुका है। तो उसके बाद यहाँ पर एकदम इसके होम पेज पर चले जाना है और यहाँ पर क्या करना है, 3 डॉट का ऑप्शन जो दिख रहा है यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ से आपको कैटेगरी का ऑप्शन जो दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारा साउंड इफेक्ट, मतलब कि आपके अपने टॉपिक के हिसाब से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि कैटेगरी एनाइम, गेम्स, मेम्स, मूवी, म्यूजिक, पॉलिटिक्स, डांस, रिएक्शंस, साउंड इफेक्ट, स्पोर्ट, बहुत सारा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो आपको मतलब कि जैसा भी साउंड इफेक्ट चाहिए उसी पर ऐसे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर वैसे ही साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। तो ऐसे ही अपने साउंड इफेक्ट आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं। फ़नी हो चाहे जो भी हो, एडिटिंग से रिलेटिव भी यहीं पर आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे आसानी से। तो आप सबको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टाटा, वंदे मातरम, गुड बाय, गया।